वेलकम बैक टू आवर YouTube चैनल असि थोड़े प्यारे प्यारे मिस्टर एंड मिसेस गुप्ता प्यारा तो ठीक है प्यारी किथे मैं भी प्यारी हां सारे सब तो पहली गल जिन्होंने हाले तक साडे चैनल नु सब्सक्राइब नहीं किया है ते वीडियो देखने तो पहले तुसी जाओ साडे चैनल नु सब्सक्राइब करो ते बेल आइकन नु जरूर प्रेस कर दियो ताकि तुहानु साडी आने वाली सारी वीडियो सब तो पहले देखने नु मिले विदाउट हिंदी मिक्स किते वैसे ब्याह तो पहला मैं भी पंजाबी ही बोलदा हुंदा ब्याह तो बाद मेरे हिंदी पंजाबी मराठी ब्याह तो पहले मैं भी पंजाबी बोलदी हुंदी सी पता लग रहा होना तुहानू भी ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨਾ ਹਿੰਦੀ ਚ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਾਂ ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਘੱਟ ਵੱਧ ਬੋਲਦੇ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੋਣੀ ਤੇ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੋਣੀ ਤੇ ਆਪਾਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੀ ਚ ਲੱਗੇ ਰਹੇ ਫਿਰ ਸਾਡੀਆਂ ਲੈਂਗੁਏਜਸ ਮਿਕਸ ਹੋ ਗਈਆਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਸਾਡੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਸਾਡੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਮਿਕਸ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹਿੰਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਨਾਲ ਫਿਰ ਵੱਡੀ ਮਿਕਸਚਰ ਜੀ ਗੋਲਮੋਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਯਾਦਵੀ ਦਿਵਿਆ ਗੁਪਤਾ ਨੇ ਲੈ ਲਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾ ਆਈਫੋਨ ਸ਼ਕਲ ਦੇਖ ਲਿਓ ਆਈਫੋਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਇਸ ਕੀ ਤੋ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਲਾਈਕ ਤੁਹਾਡੇ ਟਿਕਟੌਕ ਤੇ 1.1 ਮਿਲੀਅਨ ਨੇ ਆਈਫੋਨ ਐਨ ਕਾ ਯਾਰ ਉਹ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇਹ ਰਹਾ ਮੇਰਾ ਆਈਫੋਨ ਇਹ ਰਹਾ ਮੇਰਾ ਆਈਫੋਨ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਇਨਕੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਸ ਬਟ ਮੇਰੇ ਕੋ ਇਤਨਾ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈ ਚਲੋ बहुत अच्छा है क्या क्या जान प्यारी है तेनु नहीं नहीं बहुत अच्छा है सो गाइस मैं थोनू दसना सीगा कि लाइक काफी लोग मेनू कहंदे सीगे थोड़ी इतनी फैन फॉलोइंग है फिर भी तुसी एमआई चक्की फिरदे हो या जो भी है किथे किथे मेनू भी फील कदी कदी फील हुंदा सी बट मेनू रिक्वायरमेंट नहीं सीगी क्योंकि जिहदे बंदे च टैलेंट होवे लाइक थोड़े च भी काफी लोग सोचते होणे है कि मेरे को तो आईफोन नहीं है मेरे को एप्पल का फोन नहीं है मैं वीडियो किदा बनावा मैं वायरल होना या जो भी थोड़े शौक या टैलेंट मैं किदा शो करा तुसी सोचते होने कि मेरे को वधिया फोन नहीं है बट मैं तुहानू कहना चाहूँगी कि मैं खुद टिकटॉक ते 1.1 मिलियन किते आ आ वाले फोन तो केड़ा फोन है एमआई दा एमआई ए3 तो मैं टिकटॉक ते 1.1 मिलियन किते है सो ये तो ब्याह तो पहला गिफ्ट गया सी सो फोन ਲਈ कोई ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਫੋਨ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰੋ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈਗਾ ਸਭ ਨੂੰ ਸ਼ੋ ਕਰੋ ਤੇ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰੱਕੀ ਹੋਊਗੀ ਨਾਮ ਬਣੂਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਸਟਾਰਟ ਹੋਊਗੀਆਂ ਤੇ ਫਿਰ ਬਿਨਾਂ ਘਰਦਿਆਂ ਤੇ ਬਰਡਨ ਬਣੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਤੋਂ ਫੋਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਤੂੰ ਸੋਚ ਤੈਨੂੰ ਗਿਫਟ ਆਹੀ ਫੋਨ ਕਿਉਂ ਮਿਲਿਆ तेरे बूथे नाल मैच करदा सी जेहो जा तेरा भैड़ा बूथा हो जा तेरा भैड़ा फोन मेरे बूथे नाल मैच करदा सी क्योंकि ये चमक देखो शाइन है ना मेरे मुंह ते फिर ग्लो है इसलिए मेरे बूथे नाल मैच करदा सी तुहाडे कहने दा मतलब ये सो फाइनली थैंक यू सो मच इदा थैंक यू कहना सी थैंक यू सो मच थोड़े सब दी वजह नाल ਮੈਂ ਗਰੀਬਣੀ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਮੈਂ ਫੋਨ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਯਾਰ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਜੀ ਫੀਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਐਮਆਈ ਦਾ ਫੋਨ ਬਾਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਆਈਫੋਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਯਾਰ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਇੰਨਾ ਟੈਲੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਟੈਲੈਂਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਟੈਲੈਂਟ ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਦੁੱਗਣਾ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੰਮੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਦੇ ਮੇਰੇ 25 ਕੇ ਫੋਲੋਅਰ ਸੀਗੇ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਸ਼ਟ ਅਪ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਲੇ ਕੁਝ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਣੀ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਟੈਲੈਂਟ ਹੋਏਗਾ ਇੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿਖਾ ਸਕਣ ਜਿਹੜਾ ਦਿਖਾ ਸਕਣ ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਆਈਫੋਨ 11 ਚੱਕੀ ਫਿਰਦੇ ਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਫਰਜ਼ ਬੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਲੈਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਟੈਲੈਂਟ ਦਿਖਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸਿੰਗਿੰਗ ਡਾਂਸਿੰਗ ਐਕਟਿੰਗ ਤੈਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਕਿਨੇ ਹੋਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਗਾਣੇ ਹੁਣੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਡਾਂਸ ਸਿਖਾ ਕੇ ਆਟਿਆ ਸੌਂਗ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਾਰਿਸ਼ ਕੀ ਜਾਏ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਲਰੇਡੀ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਐਸੇ ऐसे तो कोई इतनी से टोन निकाल दिया टीट टीट मुक दी गल इथे है कि मैं फोन ले लिया होया वा हुन ए एमआई वाली नहीं रही खाते में सेव वाली हो गई मैं एमआई वाली भी हैगी हां तो मैं खाते हो सेव वाली भी है मेरे को दो दो फोन है गया हुन मैं दो दो फोन आदी होशियारी मारांगी ए तेरी वॉइस नु की हो गया पंजाबी इदी बोलदे हुंदे आ फिर
जैसे कि आप लोगों ने वीडियो में देखा था बिल्कुल छोटा सा था ना, ये देखो कितना बड़ा लेके आए थे। अब देखो ये कुत्ती आवाज भी करता है गुर गुर की, दोनों की शक्ल मैच हो रही है। हाँ आपके साथ है ना। हाँ मेरी हो रही है देखो, मेरी हो रही थी, क्यूट है ना, इसलिए मेरे साथ मैच हो रही है। मेरा बुग्गा है सोनू मोनू। ऑस्कर हाय कर दो अपने फैंस, आपके भी फैंस हैं वो, देखो देखो हाय यशु बुग्गी बॉय। सो इस वीडियो में मैंने सिर्फ आपको इतना ही बताना था क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी कि मैं आप सबके साथ शेयर करूँ, बिकॉज यूट्यूब की अर्निंग से ही ये मैंने लिया है, तो आपकी वजह से ही YouTube की अर्निंग्स हुई है, सो आपके साथ शेयर करना बनता था। थैंक यू सो मच एवरीवन, कीप लविंग एंड या बाय बाय नो, क्योंकि जाने से पहले मैंने आपके साथ कुछ शेयर करना है, सो चले जाते हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि एलोवेरा हमारी स्किन और हमारे बालों के लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है, इसलिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बॉडी क्यूपिड एलोवेरा 99% प्योर जेल विद मल्टीपल ब्यूटी बेनिफिट्स। दिस एलोवेरा जेल इज नेचुरली रिच विद 75 हीलिंग कंपाउंड्स लाइक विटामिंस, मिनरल्स, शुगर्स, अमीनो एसिड्स एंड मेनी मोर। It gives your skin ample hydration, reverses signs of aging, even out complexion, soothes rashes and heals wounds and infections. बस इतना ही नहीं, ये हमारे बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, जैसे कि ये हमारे बालों की ड्राइनेस को दूर करता है एंड हमारे बालों की डैंड्रफ को रिमूव करने में हेल्प करता है, हमारे बालों को नेचुरल शाइन एंड सॉफ्टनेस देता है। एंड गाइज, एक्ने प्रॉब्लम भी आजकल बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो चुकी है जिसको काफ़ी यंगस्टर्स फेस कर रहे हैं, एंड एक्ने हमारी ब्यूटी को भी खराब करते हैं। सो इसके लिए भी मुझे सॉल्यूशन मिल गया है, जो कि है बॉडी क्यूपिड टी ट्री एंड नीम एक्ने फेस वॉश। इसमें है बहुत ही ज्यादा कमाल के इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि टी ट्री एसेंशियल ऑयल एंड नीम लीफ एक्सट्रैक्ट, जो कि हमारी स्किन को डीपली क्लीन करता है, डस्ट रिमूव करता है एंड हमारी स्किन को क्लियर बनाता है। ऑल्सो ये हमारी स्किन को एक नेचुरल ग्लो देता है। अगर आप इन प्रोडक्ट्स की ऑथेंटिसिटी चेक करना चाहते हैं तो आप इनके पीछे दिया गया क्यूआर कोड स्कैन करके डायरेक्ट प्रोडक्ट के पेज पे विजिट कर सकते हैं, एंड अगर आप ये प्रोडक्ट्स बाय करना चाहते हैं तो परचेजेस लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है।